हेलो दोस्तों, जीके पोल्ट्री फार्मिंग में आपका स्वागत है। फिर से एक नया वीडियो। फाइनली आज कुछ नया हुआ है। नया ये हुआ है कि गर्मी का मौसम है, मुर्गी पलट कर मरने की शिकायत ज़्यादा है और इसीलिए मैं ये अपने फार्म में 4 फैन लेकर आया हूँ। इसमें आप देख रहे हैं रनिंग में है और मुर्गी लमसम आराम से बैठे हुए हैं। पूरा 4 फैन मैंने लगाया हूँ। एक यहाँ है, एक वहाँ है, तीसरा वहाँ है और 4th आगे है। आपको हम बता देना चाह रहे हैं ये मुर्गी का मेरा 25वां दिन है। आज से मैंने फैन स्टार्ट कर दिया हूँ। मार्केट से नया लेकर आया हूँ। मुर्गी काफ़ी मज़ेदार से आराम कर रहे हैं। इससे मनुष्य अपने जीवन में आनंद लेते हैं, उसी तरह मुर्गी भी आराम से नींद ले रहे हैं। फाइनली हम आपको ये बताना चाह रहे हैं 25 दिन में मुर्गी का वेट लमसम 1.25 kg एवरेज वैल्यू आ चुका है। और ये सुगना कंपनी का चिक्स है। सुगना कंपनी का चिक्स में थोड़ा सा मैनेजमेंट ज़्यादा है लेकिन अच्छा है। बिना मेहनत के पैसा कहाँ हो, वही हाल है। तो मैनेजमेंट तो काफ़ी अच्छा है। और ये देख रहे हैं चारों साइड से मुर्गियाँ गर्मियों का मौसम में आराम फरमा रहे हैं। फ़िलहाल आपको ये बताना चाह रहे हैं ये मैंने 4 फैन लगाया हूँ। अब देख रहे हैं आज से मेरा फैन भी स्टार्ट हो चुका है। तिरपाल दोनों साइड से खुला हुआ है। वेंटिलेशन का कोई प्रॉब्लम नहीं है। साइड पंडाल भी हमारे यहाँ अवेलेबल है। और देख रहे हैं मेरे को भी ऐसा लगता है कि फॉर्म के अंदर मैं भी चेयर लगा के बैठा रहूँ। आपको ये बताना चाह रहे हैं कि मैंने 4 बोर्डिंग बनाया हूँ, 1, 2, 3 और 4। बीच में थोड़ा सा मैं विकलांग को लिए रखा हूँ, जिसमें 4, 5, 6 लमसम विकलांग है मेरे पास। और ये सुगना कंपनी की चिक्स है। मैं बहुत दिनों से वीडियो नहीं बना रहा था, इसके लिए क्षमा चाहता हूँ, लेकिन आज भी मैं वीडियो बना रहा हूँ। मुर्गी 1.25 kg हो गया है। लमसम 4 फैन लगाया हूँ और काफ़ी मुर्गियाँ आराम से फरमा रहे हैं। क्योंकि सुगना कंपनी का जो सुपरवाइज़र है, मेरा एक दिन में 11 को पलट के मरने का शिकायत है। उसने बताया हीट टेम्परेचर आपका ज़्यादा हो चुका है, आप फैन का उपाय लगाइए और फैन लगाइए जल्द से जल्द। मैंने मार्केट से 4 फैन लिया हूँ, स्टैंड वाला फैन। ये मेरा लमसम 2850 रुपये का एक फ़ैन पड़ा है। मेगा कंपनी का है, 2 साल का वारंटी पे है। और बताया कि मोटर रिप्लेसमेंट है 1 साल, बाकी 2 साल वारंटी है। लेकिन अब फैन के मज़ा मुर्गियाँ भी लेने लगे हैं। देख रहे हैं पूरा हवा वेंटिलेशन। ये मेरा फार्म का नज़ारा देख रहे हैं पूरी अच्छी तरह से। मुर्गियाँ आराम कर रही है। काफ़ी बहुत अच्छा फार्म लग रहा है। देख रहे हैं वीडियो के माध्यम से आप पूरी अच्छी तरह से। फैन लगने के बाद मुर्गियाँ भी बहुत अच्छी तरह से आराम कर रहे हैं। मोटिलिटी कंट्रोल हो जाएगी, सुपरवाइज़र बता रहे थे। अब देखते हैं आगे क्या होता है। लेकिन फैन में कुछ तो राहत है मुर्गियों को, इसीलिए मैंने फैन लगा दिया हूँ। और लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूले। थैंक यू, लव यू ऑल दोस्तों को। जीके पोल्ट्री फार्म में आप लोग को मोस्ट वेलकम है। आप लोग जाके चैनल में देखें, एक से एक वीडियो डाला हुआ है। हर कंपनी के बारे में नॉलेज बताया जाएगा। ये रांची ब्रांच से, सुगना ब्रांच से मैंने कांटेक्ट कर रहा हूँ, लगे हूँ। और लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।